गुड मॉर्निंग की हाल चाल दोस्तों। अभी हम लोग जा रहे हैं ये सुपर स्प्लेंडर का सर्विस करवाने के लिए। बाइक दो होनी चाहिए, एक माइलेज के लिए, एक लोगों की गाड़ जलाने के लिए। गाड़ जलाने वाला घर में रखा हुआ है और माइलेज वाला गाड़ी जा रहे हैं सर्विस करवाने के लिए। बहुत कम ही चला हुआ है, अभी बस 2095 चला हुआ है ये। और हमारे साथ में है गौतम जो जा रहे हैं अभी, और चलते हैं आगे की ओर। ये गाड़ी बस इधर उधर करने के लिए, माइलेज इसमें ज़्यादा देता है इसलिए इसको चला रहे हैं। और गाड़ जलाने वाला तो गाड़ी घर में रखा हुआ है। लेकिन जो ही बोलो, गाड़ी चलाने में तो बड़ा स्मूथ है ये। 5 गियर इसमें भी आता है और पावर भी ठीक ठाक ही है। हाँ, 1 साल प्लस हो गया है इसका, लेकिन अभी तक 2000 ही चला हुआ है ये। मात्र 2096 किलोमीटर। 1-1.5 साल में कुछ ज़्यादा नहीं चला हुआ है। वैसे ठंड काफ़ी है, अभी ठंड में हम लोग जा रहे हैं। मौसम को देख के पता ही चल रहा होगा कि किस टाइप का मौसम है। ठंड का मौसम है पूरा। अपना जो है वो 42 FJ का भी जो है सर्विस का डेट आ चुका है, बट यहाँ से तकरीबन 140-45 किलोमीटर के आसपास है सर्विस सेंटर। तो जाने के लिए सोचना पड़ता है, क्योंकि उधर का काम भी है कुछ दिनों बाद। तो सोचा हूँ कि कुछ दिन बाद ही जाऊँगा उधर। सर्विस का टाइम हो गया है, बस उतना किलोमीटर नहीं चला हुआ है। इसका भी बस टाइम हो गया कि हाँ सर्विस करवाने का टाइम हो गया है, बट किलोमीटर जितना चलना चाहिए। इसका 3rd सर्विस या 4th सर्विस है, आई थिंक 3rd या 4th है। और इसका सिर्फ डेट आया है, सर्विस डेट, बट सर्विस जितने किलोमीटर पे होना चाहिए 3rd सर्विस उतना हुआ नहीं है अभी। हाँ, और जावा में भी वही सीन है कि 6000 रुपये होने वाला जो 2nd सर्विस था वो मैंने 4000 रुपये ही करवा लिया था। और जो 4000 रुपये होने वाला था वो मैंने शायद पहले ही करवा लिया था। इतने अच्छे से याद नहीं है मुझे। उसका सर्विस कॉस्ट ज़्यादा ही आ जाता है। उसका तो 1000 में फ़ाइनल हो जाता है। उसका तो 1200-1300 का सिर्फ तो वो क्या कहते हैं उसे, हाँ, उसका बहुत ही ज़्यादा सर्विस कॉस्ट आता है। फिलहाल इस कड़कड़ाती ठंडी में, जैसे कड़कड़ाती धूप होती है उसका कहीं कड़कड़ाता हुआ ठंडी है ये। इस ठंड में हम लोग जा रहे हैं। पवन सिंह का न्यू सॉन्ग आया है जो कि रात में सुन लिए थे 1-2 बार, तो अभी हमारे होठों पे वही बार बार आ रहा है। पवन भैया का सिस्टम है भाई। लॉन्ग वीडियो शूट नहीं कर पाते हैं क्योंकि अलग ही टेंशन रहता है। तो शॉर्ट ही अभी तब तक 2-3 मंथ तो शॉर्ट ही डालूँगा, दूसरे का ऑडियो यूज़ करके। वीडियो बस हमारा रहेगा, ऑडियो दूसरे का रहेगा। तो आप लोग तब तक मैनेज करो। 2 मंथ बाद अलग ही कमबैक होगा, 26 में अलग ही कमबैक होगा गाइस। ये देखो और बर्थडे में यहाँ पर 2-2 टा गाड़ी घुसल है, एक बार यहाँ एक यहाँ। बस 40-41 इसी के बीच में चल रहा है गाड़ी। उससे ज़्यादा चलाने का हिम्मत नहीं हो रहा है अभी।
क्योंकि माइक नहीं है हमारे पास कैमरा वाला, और कैमरा में जो इनबिल्ट माइक आता है उसी से वॉइस आती होगी, तो अगर ज़्यादा तेज़ चलाऊँगा तो उसमें नॉइज़ आएगा, और अगर हेलमेट का वाइज़र भी मैं बंद कर देता हूँ तो फिर आवाज़ में कुछ प्रॉब्लम आएगा, आपको वॉइस क्लियरली सुनाई नहीं देगी। और कैसा लगता है मेरा वीडियो आप लोग बताओ, कमेंट वगैरह किया करो और सपोर्ट वगैरह किया करो। फ़िलहाल इस रोड का रिपेयरिंग हुआ है, आपको तो बताए हुए हैं पिछले वीडियो में कि यहाँ से ये जो है मधेपुरा ज़िला में हम लोग इंटर कर जाते हैं, और इधर का कुछ इस टाइप का रोड है जो इधर ही हाल फिलहाल में रिपेयरिंग किया हुआ है, रिपेयरिंग किया हुआ है इधर। और हम लोग का जो है मार्केट जो है 8-9 किलोमीटर यही बिहारी के मधेपुरा में आना पड़ता है हम लोगों को। चाय भी पीने आता हूँ तो यहीं पे आता हूँ। सस्पेंशन भी काफ़ी अच्छा है उसका, जर्किंग बहुत कम महसूस हो रहा है। चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं आगे। NH पे चलाते हैं गाड़ी। चढ़ गए हैं गाइस हम लोग NH पे, और मार्केट से कुछ दूर रखा गया है हीरो का शोरूम। एक मार्केट में भी है, बट सर्विस करवाने के लिए यहाँ आना पड़ता है। यहाँ भी शोरूम है और सर्विस सेंटर, मतलब प्रॉपर सर्विस सेंटर यहाँ ही हो गया है। पहले भी तो मैं आ चुका हूँ। हाँ, मैंने सब अच्छा करी। पहुँच गए हैं गाइस हम लोग सर्विस सेंटर। सर्विस हाँ। तो अपना गाड़ी जो है वहाँ धुलने के लिए लग गया है अभी, वहाँ धुलाएगा बुलाएगा। दूसरा या तीसरा होगा। बाइक बहुत कम चलता है। लगता है अपना गाड़ी को लेके जा रहा है वहाँ, देखते हैं क्या है। बाँच राजा एयर प्रेशर से स्टार्ट किया जा रहा है गाड़ी को। चेक करने के लिए लेके गया है गाड़ी, आएगा चेक को मार के गाड़ी को फेल के पूरा देखेगा, गाड़ ताड़ फाड़ देगा गाड़ी का पूरा, उसके बाद चेक करके आएगा। पूरा एक्सट्रीम चेक है ना, पूरा चेक है। इधर सर्विस वगैरह का है, उधर जो है वो शोरूम है जिसमें बाइक वगैरह है एक्सट्रीम। तहरा राजा रंगदार चढ़ चुका है गाड़ी। अच्छा यह जन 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 करे ना।
करवाते हैं, तब तक हो रहा है सर्विस, हम लोग जाके बैठते हैं तब। ज़्यादा कुछ नहीं, मोबिल इंजन वगैरह चेंज होगा, फिल्टर साफ़ होगा और कुछ नहीं, ज़्यादा तो कुछ काम है नहीं इसमें। उसके बाद आ रहा है फुलचंद भी ट्रेन से, तो उसको भी लेने जाना है, फिर बिहारीगंज ही आएगा। तो फिर सर्विस हो गया गाइस, चेक करवाते हैं कितना आता है बिल। हाँ, पेमेंट वहाँ करेंगे। है ना, $2.50 नहीं है। हेलमेट वगैरह ले लेते हैं, उसके बाद निकलते हैं घर से। चलते हैं गाइस। हम थोड़ी रखते हैं, नीचे में देखिए, तो नीचे में हम नहीं रखते हैं। बरहाराम उतर तो बरहाराम है। हाँ हाँ, बरहारे में तो 4 हाथ। सर्विस हो गया गाइस, मोबाइल ले लिए हैं, जो भी है सारा सर्विस हो गया है गाइस। और फिर हम लोग घर की ओर निकल रहे हैं, और पेट्रोल भी डलवाना पड़ेगा। तो चलते हैं फिर घर की ओर। सर्विस तो सारा कुछ सही किया, ज़्यादा कॉस्ट आया नहीं। हाँ, 394 समथिंग का आया, ऐसा ही कुछ था। हाँ, 394 या 92 ऐसा ही कुछ था। 93। हाँ, तो इसका ही कुछ कॉस्ट आया है, बहुत सस्ता दाम में हो गया। इतना में होगा, हम लोग सोचे नहीं थे, ऐसा एक्सपेक्ट नहीं किए थे कि हाँ इतना में हो जाए। अब देखते हैं, फिर जाते हैं, जो 500 रुपया बचा हुआ है उसका पेट्रोल डलवा के फिर फुल करके रख ही देते हैं इसको भी। फिर साफ़ सफाई उतना अच्छा से नहीं करता है शोरूम में, मैंने बोला भी साफ सफाई। ठीक है गाइस, चलते हैं फिर आगे का जो होगा आगे का शूट करेंगे व्लॉग। क्योंकि कैमरा भी डिस्चार्ज हो जाएगा।
तो कोई फ़ायदा तो है नहीं ऑन करके रखने का, क्योंकि इधर मार्केट से हट के आगे ना रिएक्शन आएगा ना कोई देखने वाला है। हम लोग जा रहे हैं गाइस बरहड़ा स्टेशन पे, और हमारे साथ है अमित घटोतर का एकलौता गैंगस्टर। हाँ बोलिए हो। बहुत खतरनाक मौसम चले थे। हमार पूर्णिया ना तो पूर्णिया में रही ना रहबी कि अभी जेबी पार लाख टका पार लग सके छो कोना बता छो। ट्रेन से डेली अभी जेबी न तो भाई से नहीं तो हिंदू से भोरे सब 4:30 उठा ट्रेन पकड़ा दिन पूरा तो बाइक कैसे है ना रूम पर दोस्ती का रूम घर से पूर्णिया में छो। फुलचन आ गया है गाइस ट्रेन में, अभी ट्रेन आ गया है यहाँ पे, अब फुलचन उतरेगा इससे। कि 12th कर ले और बात करिए। कौन से बोल चोरी ट्रेन में क्या गाड़ी ट्रेन से कहाँ लौड़ा लाइन जन देखिए गुलशन गार में फट जाए। और फिर हम लोग चल चुके हैं गाइस आगे की ओर पेट्रोल भरवाने के लिए, तो चलो सीधे चलो। ले लें तुरंत। मोबाइल सब ठीक हो गया है गाइस, अब निकलते हैं घर की ओर। और बहुत ही ठंडा हवा चल रहा है, कान तो वैसे ही फटा हुआ है, रास्ता में जाने में और फटेगा। तो ठीक है, मिलते हैं किसी और ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा आप लोग अपना।